बिना किसी झिझक के हम ये कह सकते हैं कि ब्लैक होल्स इस ब्रह्मांड की सबसे अजीब जगहों में से एक है। ब्लैक होल्स को अगर हम सिंपल भाषा में कहें तो यह स्पेस की एक ऐसी जगह है जहाँ की ग्रेविटी इतनी स्ट्रांग होती है कि कोई भी चीज़ इससे बच नहीं सकती, यहाँ तक कि प्रकाश भी नहीं। मैं हूँ कैप्टन बाबू और इस वीडियो में मैं आपको ब्लैक होल्स की रियल साउंड सुनाऊंगा। सो 3, 2 एंड 1